जय श्री कृष्णा। राधे राधे। जय हो छठ मैया की। छठ मैया का पर्व सूर्य भगवान की उपासना का पर्व है। यह पर्व आदि समय से चला आ रहा है। सूर्य भगवान की उपासना करना बहुत ही उत्तम है। सूर्य के बिना संसार में कुछ भी नहीं है। सूर्य भगवान को जागृत देव भी कहा जाता है और कहा जाता है सूर्य पुत्र जो कर्ण थे वे उन्होंने ही सर्वप्रथम यह व्रत स्टार्ट किया। वे सुबह नदी में उतरते थे। सुबह 4 बजे वह नदी में जाके खड़े होते थे और भगवान सूर्य की आराधना रोज करते थे। और जब सूर्योदय हो जाता था तो जो पहला आदमी उनके सामने कुछ भी मांगता था वो उसे मुँह मांगा वरदान के रूप में उन्हें राजपाट धन दौलत जो चाहिए वो देते थे। सूर्य भगवान हमें देना सिखाते हैं, लेना नहीं सिखाते। इसीलिए छठ पर्व में देने का भाव रखा जाता है, प्रसाद बांटा जाता है, जाके सेवा की जाती है। किसी से सेवा लेते नहीं हैं और कोई भी काम करने को कहता नहीं है। और इससे सूर्य पुत्र कर्ण बहुत ही साहसी, बलवान और तेजस्वी थे। फिर यह व्रत दूसरी बार माता द्रौपदी ने किया था जब सती द्रौपदी के 5 पुत्र जुए में हार गए और माँ द्रौपदी असहाय हो गई। उसे कुछ भी नहीं दिखा। द्रौपदी को भी जुए में हारा गया। उसके बाद वह भगवान सूर्य नारायण से प्रार्थना की, हे देव, आप ही साक्षात देव हैं। आप तो सब कुछ देख रहे हैं। आपकी किरणों से ही हम लोग श्वास लेते हैं। आप जगते हैं तो जगत जगता है। उस भाव से माता द्रौपदी ने सूर्य भगवान से, छठ मैया सूर्य भगवान की बहन ही है, छठ माई का व्रत कर भगवान सूर्य से वरदान मांगा और खोया हुआ राजपाट सब वापस ले लिया। उसके बाद से यह व्रत समाज में प्रचलित है। सभी लोग अपनी फसल जो उगती है, पहली हमारी फसल सब भगवान सूर्य के किरणों से ही पकती है। अगर वह न उगे तो हमारा फसल पकना मुश्किल है। इसीलिए फसल पकने पर पहला भोग हम लोग सूर्य भगवान को ही समर्पित करते हैं और उन्हें नमक का भोग नहीं लगाया जाता। सूर्य भगवान की उपासना करने से हमारे तेज बढ़ता है, ओज बढ़ता है, संतान सुख की प्राप्ति होती है और अटके काम बनते हैं। भगवान सूर्य भी हमें महारानी द्रौपदी के जैसे सती बनाते हैं। इसीलिए सतीत्व बढ़ता है। इसीलिए सब माताएं बहनें अवश्य कर यह व्रत करती हैं। इस दिन नदी के किनारे भगवान की उपासना करने से सूर्य भगवान बहुत प्रसन्न होते हैं और हमारे अटके कार्य बनते हैं। सूर्य की पूजा तो हम रोज ही करते हैं, किंतु वार्षिक यह पूजा बहुत ही हर्ष और